What is electrical resistivity in series electric circuit comprising of a resistor made up of metallic wire? Ammeter reads 5 ampere reading. The reading of the ammeter decreases to half when the length of wire is doubled. Why? Okay. Try answering this question on your own. Take 2 minutes. Okay. And try to answer these questions on your own. First of all, it is asking for what is resistivity? What is electrical resistivity? तो अगर हमें electrical resistivity की बात करनी हो तो electrical resistivity हमें पता है इसको represent करते हैं रो से, है ना, रो से represent करते हैं and it comes in the formula of resistance when we write the formula with respect to length and area of cross section. Resistance is equal to rho L by A. इसमें जो rho होता है that is resistivity. How do you define resistivity? Problem is this. What is resistivity? Anyone would like to answer? Resistivity can be defined as resistance of a conductor it is better to write resistivity is equal to the resistance of a conductor which is of unit length and has unit area of cross section. मतलब क्या है? Also yes, it is also the property that of the conductor that impedes the amount of current flowing through the substance. Very good, Chavi. Correct answer. But you didn't appear for the test. May I know the reason? So it is also, it is a property, yeah, Felix, it is a property of a conductor that impedes matlab resist karna, right? Very good. Impedes the current flowing through it. बट अगर मैं बोलूं इस डेफिनेशन को हम रेजिस्टेंस में भी लगा सकते हैं ऐसे तो. इट इज द प्रॉपर्टी ऑफ अ कंडक्टर टू रेजिस्ट द फ्लो ऑफ करेंट, राइट? सो दैट इज वाई दिस डेफिनेशन विल नॉट बी स्पेसिफिक फॉर रेजिस्टिविटी. इट also can be applied for resistance, so it will always be better to use this definition. Ye definition kaise aayi? You can see resistivity is can be arranged as resistance into area upon length. When area is 1, area 1 rakhe, length ko bhi 1 rakhe, then rho is equal to resistance, that is resistivity is equal to the resistance. Is this definition clear to you? Yes or no, everyone?
Look, when you are considering insulators and semiconductors, ठीक है, you can say material if you want, conductor की जगह you could say material, but when you are also considering insulators and semiconductors, in that case you are trying to pass current through them. तो we can say insulators are very bad conductors. They can all come under conductor. अगर हम करंट को ही पास करा रहे हैं, एनीथिंग दैट पासिस करंट इन अ जनरल सेंस दैट इज कंडक्टर, राइट सॉरी नेक्स्ट. अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि अगर हम लेंथ को डबल करते हैं, ठीक है, तो करंट हाफ हो जाता है इन अ वायर. तो अगर सपोज ये एक कंडक्टर है, एक वायर है, इसमें 5 एम्पीयर का करंट है. नाउ इसको किसी बैटरी से लगाया होगा ऑब्वियसली, हाँ. तो जब इस वायर को 5 एम्पीयर किसी बैटरी से नॉन वोल्टेज से लगाया वी, तो ये 5 एम्पीयर करंट दे रहा है. एंड अगर हम सिमिलर सेम क्रॉस सेक्शन की वायर को बस डबल कर दें, इफ यू डबल द वायर, वो कह रहे हैं, तो इस केस में जो करंट है दैट ड्रॉप्स टू हाफ. तो आई एम अज्यूमिंग यहाँ पे करंट विल बी 2.5 एम्पीयर. तो कह रहे वायर, वाई डिड द करंट बिकम हाफ व्हेन द लेंथ बिकम्स डबल ऑफ अ कंडक्टर. कुड यू थिंक ऑफ अ रीजन फॉर इट? टेक 1 मिनट, आंसर इन चार. ऑलराइट, सो आई एम गेटिंग करेक्ट आंसर्स, ठीक है. तो अब अगर हम बात करें, एक क्वेश्चन को सिंपली आंसर किया जा सकता है, राइट, इफ वी कंसिडर द फॉर्मूलाज. अगर मैं फॉर्मूला लिखूं तो उससे मुझे समझ आ जाएगा डायरेक्ट. देखो वन सेकेंड, यस. सो सिंपली यू कैन आंसर इट लाइक दिस, रेजिस्टेंस, लुक, करंट इज इक्वल टू वी बाय आर.
ठीक है, वी नो आर इज इक्वल टू रो एल बाय, तो आई कैन राइट आई इज इक्वल टू वी रो एल बाय ए. ठीक है, तो वोल्टेज ए करेंट वोल्टेज एरिया एंड रेजिस्टिविटी रिमेन्स कॉन्स्टेंट. इफ वोल्टेज एरिया एंड रेजिस्टिविटी रिमेन्स कॉन्स्टेंट देन करेंट आई विल बी इनवर्सली रिलेटेड टू लेंथ. राइट, अगर करेंट एरिया और रेजिस्टिविटी सेम रहेगा तो करेंट विल बी इनवर्सली रिलेटेड टू लेंथ. सो डबलिंग द लेंथ, इफ वी डबल, सो इफ वी डबल द लेंथ द करेंट शुड बी रिड्यूस्ड टू हाफ. करेंट शुड बी रिड्यूस्ड टू हाफ. You tell me, is this clear? Next. देखो आयुष, you know Ohm's law में I is equal to V by R, ये clear है आयुष? अच्छा, अब resistance R, resistance जो होती है that is रो एल बाय ए, तो रो एल और ए ऊपर चला गया, ये क्लियर है यहां तक आयुष? तो अगर मैं वोल्टेज को कांस्टेंट रखूं, एरिया को कांस्टेंट रखूं और रेजिस्टिविटी को, तीन चीजों को कांस्टेंट रखूं, तो सिर्फ दो चीजें वेरी करेंगी, दैट इज आई एंड एल, एंड आई विल बी इनवर्सली रिलेटेड टू एल. तो अगर लेंथ को तुम डबल करोगे तो करंट हाफ हो जाएगा. क्लियर? ठीक है. सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज सेइंग व्हाट इज द कमर्शियल यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, represent it in the terms of joules. Can you do it? Take 1 minute. What is the commercial unit of electricity represented in the terms of joules? So it is a simple question, right? और इसके अंदर वी नो कमर्शियल यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इज 1 kWh. ठीक है, एंड वी नो वर्क इज इक्वल टू पावर इंटू टाइम. तो पावर की यूनिट है किलोवॉट, पावर इज किलोवॉट, सॉरी हाँ ठीक है, और टाइम की यूनिट है आर. ठीक है, अगर हमें वर्क को जूल्स में निकालना हो, इफ आई नीड टू हैव वर्क इन जूल्स, तो पावर शुड बी इन वॉट एंड टाइम शुड बी इन सेकेंड्स. ठीक है, अब तो व्हाट आई नीड टू डू इज पहले 1 kW को आई विल राइट 1000 watt. 1 kW इज इक्वल टू 1000 watt, राइट? और अगर हम बात करें 1 hour इज इक्वल टू 60 into 60 seconds, दैट इज 3600 seconds. तो आई कैन राइट 1 kWh विल बी इक्वल टू पावर इज 1000 watt इंटू 3600 seconds. This shall give us 3.6
into 10 to the power 10 to the power 6 joules of energy. So 1 kilowatt hour is equal to 3.6 into 10 to the power 6 joules of energy. So you tell me, is this clear? Next. Next question is saying a current of 1 ampere flows in series circuit containing an electric lamp and a conductor of 5 ohm when connected to a 10 volt battery. Calculate the resistance of the electrical lamp. Okay. This seems to be an easy question. Come on, start. Current is given. Answer 26 mein we are given current. Current kitna hai? Current is 1 ampere. ठीक है, कंडक्टर और रेजिस्टेंस कितनी है? रेजिस्टेंस इज 5 ओम. और अगर हम बात करें बैटरी की वोल्टेज कितनी है, दैट इज 10 वोल्ट. ठीक है, तो कह रहे कि 1 एम्पीयर करंट फ्लो करता है in a series circuit containing an electrical lamp and conductor of 5 ohm. तो resistance 5 ohm तो हो गई conductor की, और lamp की unknown resistance है. Conductor and lamp. Lamp की resistance, let us take it as x ohms. ठीक है, तो what you need to नो इज यहाँ पे जो कंडक्टर है और जो लैंप है दोनों सीरीज में लगे हैं, ये भी बोल रखा है. तो करंट, तो रेजिस्टेंस और लैंप, ये है 5 ओम रेजिस्टेंस और ये लैंप है कितने वोल्टेज का, 1 ओम का. तो करंट है 1 एम्पीयर के, वोल्टेज 10 वोल्ट. तो टोटल रेजिस्टेंस इन सीरीज विल कम आउट टू बी वी बाय आई, दैट इज 10/1. तो रेजिस्टेंस इन सीरीज इज 10, तो इट इज इक्वल टू 5 + x ohm. तो आर रेजिस्टेंस इन सीरीज यहां पे आ जाएगा 5 + x is equal to 10, तो x is equal to 5 ohm. ठीक है, now question थोड़ा सा change हो जाता है और question कह रहा है now if resistance of 10 ohm is connected in parallel with this combination, what change if any will be through the 5 ohm, what will be the change in the current flowing through 5 ohm conductor and a potential difference across the lamp will take place. Give reasons. ठीक है, सो अब वो क्या कह रहे हैं इन केस 2 व्हाट डू वी डू, हम इसके अगेन इसके साथ पैरेलल में, इस कॉम्बिनेशन के पैरेलल में वी पुट अनदर रेजिस्टेंस दैट इज ऑफ 10 ओम रेजिस्टेंस. वी नो यहां पे 10 ओम रेजिस्टेंस है और हमें ये भी पता है इन दोनों का कॉम्बिनेशन मिला के भी 10 ओम है, ये भी 10 ओम है. तो आई कैन से ये भी 10 ओम रेजिस्टेंस होगी, ये भी 10 ओम रेजिस्टेंस होगी. जब इक्वल रेजिस्टेंस होती है तो दो साइड पे जो करंट का डिवीजन होगा, पहले करंट आ रहा था 1 एम्पीयर, तो अगर 1 एम्पीयर जा रहा था तो
दोनों में अब कितना जाएगा, 0.5 एम्पीयर, इसमें भी जाएगा 0.5 एम्पीयर, है ना। तो दोनों के पास 0.5 एम्पीयर जाएगा, राइट। तो कैन आई से दैट द करंट फ्लोइंग थ्रू 5 ओम रेजिस्टर विल बी हाफ। तो जो 5 ओम रेजिस्टर पे करंट जा रही है, तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा करंट थ्रू 5 ओम रेजिस्टर इज रिड्यूस टू, पहले 1 एम्पेयर था, अब कितना हो गया, 0.5 एम्पेयर, राइट। अच्छा, अब पोटेंशियल डिफरेंस की बात करते हैं अक्रॉस द लैम्प, ठीक है। अब पोटेंशियल डिफरेंस सीरीज में तो पैरेलल में तो सेम रहता है, तो पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस है यहां पे होगा इन दोनों पॉइंट्स के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस है 10 वोल्ट, ठीक है। और 10 वोल्ट का डिवीजन लैंप के अक्रॉस जितना पहले था उतना ही रहेगा। पहले कितना था, अगर मैं निकालना चाहूं, पहले लैंप में करंट था, पहले लैंप में करंट जा रहा था 1 एम्पीयर और लैंप की रेजिस्टेंस थी 5 ओम, तो इसमें वोल्टेज कितनी थी, वोल्टेज वुड बी आई इंटू आर, दैट इज 5 वोल्ट, ठीक है। अब अगर हम बात करें अब लैंप में कितनी वोल्टेज जा रही है, करंट कितना जा रहा है, करंट जा रहा है 0.5 एम्पीयर, रेजिस्टेंस तो उसकी वही है 5 ओम, तो इसकी वोल्टेज कितनी हो गई, दैट इज आई इंटू आर, दैट इज 2.5 वोल्ट। तो हम बोलेंगे कि वोल्टेज अक्रॉस द लैम्प इज ऑल्सो रिड्यूस टू हाफ, टू पॉइंट फाइव वोल्ट। यू टेल मी, इज दिस क्लियर, येस और नो? ओके, आई रिपीट, मैं रिपीट करता हूं। लुक, सबसे पहले तुम्हें अननोन रेजिस्टेंस 5 ओम तक क्लियर था, येस और नो? ठीक है, उसके बाद उसके बाद अगर हम बात कर रहे थे इधर, तो सबसे पहले उसने पूछा था कि करंट में क्या चेंज आएगा अक्रॉस द 5 ओम कंडक्टर, इस 5 ओम कंडक्टर पे। पहले इस 5 ओम कंडक्टर पे करंट जा रहा था 1 एम्पेयर, अब जो 1 एम्पेयर है वो दो पार्ट्स में डिवाइड होगा, तो इसके पास 0.5 एम्पेयर पहुंचेगा, 1 का आधा 0.5 एम्पेयर, क्योंकि दोनों साइड पर 10 10 ओम का रेजिस्टेंस है, ये भी 10 ओम है और इन दोनों का कॉम्बिनेशन भी 10 ओम है, तो इसीलिए मैंने करंट को डायरेक्ट हाफ कर दिया। तो तुम्हें ये बात समझ में आई कि करंट 0.5 एम्पीयर क्यों है, येस और नो? अगर नहीं आई तो यू कैन राइट नो, आई विल एक्सप्लेन। ठीक है, अच्छा मैं एक्सप्लेन करता हूँ। देखो, हमारा ये टोटल करंट तो 1 एम्पीयर आ रहा था, ऑलराइट। आई माइट हैव मेड अ मिस्टेक, रुको इसको करेक्ट करते हैं, मैंने एक गलती कर दी, मैंने टोटल करंट को 1 एम्पीयर खुद ही ले लिया, दिस इज रॉन्ग,
मुझे पहले टोटल करंट निकालना पड़ेगा। देखो पहले टोटल करंट निकालना पड़ेगा, दिस इज रॉन्ग, मतलब ये सेकंड पार्ट रॉन्ग होगा। देखो पहले टोटल रेजिस्टेंस निकालते हैं, दिस इज 10 ओम, दिस इज 10 एंड दिस इज सॉरी दिस इज 5 ओम एंड दिस इज 5 ओम, ठीक है। तो टोटल रेजिस्टेंस क्या आएगी, देखो ये 10 ओम रेजिस्टर है और ये टोटल कॉम्बिनेशन 10 ओम है, अगर इन टोटल कॉम्बिनेशन देखूं तो ये कितना है, ये 10 ओम। तो अगर मैं रेजिस्टेंस इन पैरेलल निकालूं टोटल, दैट विल बी 1/10 प्लस 1/10 और 2/10, दैट इज रेजिस्टेंस इन पैरेलल विल बी 5 ओम। अगर रेजिस्टेंस 5 ओम होगी तो टोटल रेजिस्टेंस आ गई मेरे पास 5 ओम, ठीक है। टोटल वोल्टेज, वोल्टेज सेम रहेगी, दैट इज 10 वोल्ट की बैटरी थी, तो करंट क्या रहेगा, करंट आएगा I विल बी इक्वल टू V बाय R, I इज इक्वल टू V बाय R, दैट इज 10 बाय 5, टोटल करंट इज 2 एम्पियर। तो पहले मुझे ये निकालना चाहिए था कि 2 एम्पियर का करंट आ रहा है और ये 2 एम्पियर का करंट दोनों साइड पे डिवाइड होगा क्योंकि दोनों साइड पे 10 ओम रेजिस्टेंस है, तो 1 एम्पियर इस पे जाएगा और 1 एम्पियर इस पे जाएगा, तो ये करेक्शन जरूरी थी। और तो इसके अंदर आएगा द करंट रिमेन्स सेम इन 5 ओम रेजिस्टर, ठीक है। दूसरी चीज उसने पूछा था लैंप में, लैंप में वोल्टेज का क्या है, अगर हम लैंप की वोल्टेज पहले निकालते तो लैंप की पहले वोल्टेज आती, पोटेंशियल डिफरेंस आता 5 वोल्ट, वो तो 5 वोल्ट आ रहा है, तो पहले 5 वोल्ट था, अब देखते हैं कितना आता है। अब अगर मैं लैंप की बात करूं, लैंप में करंट जा रहा है कितने एम्पियर, 1 एम्पियर, वोल्टेज मुझे निकालनी है, दैट इज करंट इनटू रेजिस्टेंस, 5 इनटू 1 दैट इज 5 वोल्ट। तो वोल्टेज इन द लैंप ऑल्सो रिमेन्स द सेम, हाँ प्यू यू आर करेक्ट। पहले मुझसे गलती हो गई थी, मैंने टोटल करंट पहले निकाला नहीं था, अब निकाल के किया है तो आंसर इज चेंज। ये क्लियर है सबको आंसर, यस और नो बताओ। यस आई यू श्योर ऑल्सो करेक्ट, आई जस्ट चेक। एक्चुअली हुआ क्या ना, अगर हम उदिति हमने अगर कोई रेजिस्टर पैरेलल में लगाया और इक्वल अमाउंट का लगाया तो उससे क्या होगा, रेजिस्टेंस हो जाती है आधी, करंट हो जाता है डबल, और क्योंकि दोनों साइड करंट डबल हो गया तो दो साइड में जो डिवाइड हुआ करंट वो वापस से हाफ होकर वही सेम करंट आ गया। मतलब इससे एक चीज हम समझ सकते हैं, अगर हम कभी भी पैरेलल में सेम रेजिस्टेंस लगाते जाएंगे तो उससे करंट का चेंज नहीं होगा। इसी तरीके से यहां पर वोल्टेज का चेंज भी नहीं आया, इट इज बाय चांस कि ऐसा हुआ कि हमने जो पैरेलल वाली रेजिस्टेंस लगाई है वो सेम अमाउंट की लगाई है। ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि दोनों कॉम्बिनेशन में 10 ओम का वो डिवाइड हो गया, तो एक बार वो डबल हो गया फिर वो कट गया, डबल हुआ फिर कट गया, ऐसे चलता जाएगा। उदिति थोड़ा समझ आया, हाँ ठीक है। नेक्स्ट गिव मी 1 मिनट।
कॉन्स्टेंट सिखाते हैं। अच्छा हमारा सर्किट्स कोर्स में नहीं है। लेट अस सॉल्व दिस पार्ट। पीयू क्लास के एंड में समझाता हूँ। टेक 2 मिनट्स एंड सॉल्व दिस। अच्छा तुम में से कोई ऐसा तो नहीं है जिसने एग्जाम्पला पहले से सॉल्व कर रखी थी और उसको क्लास का फायदा नहीं हो रहा? अच्छा हाँ 28 ट्राई करो। ठीक है ट्राई 28 क्वेश्चन। क्वेश्चन इज सेइंग बल्ब्स B1, B2, B3 आर थ्री आइडेंटिकल बल्ब्स कनेक्टेड एज शोन। व्हेन ऑल द थ्री बल्ब्स ग्लो अ करंट ऑफ 3 एम्पियर इज रिकॉर्डेड बाय द एमीटर। व्हाट हैपेंस टू द ग्लो इफ टू द अदर टू बल्ब्स गेट व्हेन द अदर टू बल्ब्स व्हेन B1 बल्ब गेट्स फ्यूज्ड। ऑलराइट तो अगर B1 बल्ब हो जाता है फ्यूज, ठीक है, तो B2 और B3 बल्ब का क्या होगा? तो B2 एंड B3, पहले बोले B1, B2 एंड B3, ऑल द थ्री आर कनेक्टेड इन पैरेलल। B1, B2, B3 आर कनेक्टेड इन पैरेलल। So they are receiving same amount of current। तो क्या same amount of current? Oh sorry, same amount of voltage। I want mean to say they are receiving same amount of voltage। ठीक है पहली बात तो हमारी ऑब्जर्वेशन ये रहेगी। ठीक है तो अब बात ये आ रही है
कि अगर अगर हम B2 फ्यूज B1 फ्यूज हो जाता है तो B2 और B3 पे नो इफेक्ट आएगा, ठीक है। तो इफ एनी बल्ब इन पैरेलल कॉम्बिनेशन फ्यूजेस देन इट विल नॉट अफेक्ट द अदर बल्ब्स, क्योंकि इनमें पैरेलल केस में वोल्टेज से बात होती है, तो वोल्टेज यहां पे तीनों में सेम रहेगी, तो वोल्टेज तीनों को मिलती रहेगी, तो करंट भी तीनों में चलता रहेगा, विल बी नो इफेक्ट, ठीक है। अब बात आ रही है व्हाट हैपेंस टू द रीडिंग ऑफ A1, A2, A3 व्हेन B2 बल्ब गेट्स फ्यूज्ड। अगर B2 बल्ब फ्यूज हो जाता है तो व्हाट विल चेंज इन A1, A3 एंड A2। पहली बात तो A2 विल स्टॉप वर्किंग, दैट मींस A2 विल नॉट रिकॉर्ड एनी करंट। अगर A2 की बात करें, क्योंकि वो सीरीज में है तो वो कोई करंट नहीं रिसीव करेगा। अगर ये वाला बल्ब फ्यूज हो गया तो सीरीज में होने की वजह से यहां पर करंट नहीं आएगा, ठीक है। पर A1 और A3 में करंट बढ़ जाएगा, क्यों? क्योंकि जब यहां पे करंट जा नहीं रहा तो करंट को अब दो पार्ट्स में डिवाइड होना है। यू कैन थिंक ऑफ इट लाइक दिस, सपोज यहां पे अगर मैं इस डायग्राम को सिंप्लीफाई करूं तो आई कैन से A1 दिस इज बल्ब वन, दिस इज A2, दिस इज बल्ब टू, दिस इज A3, दिस इज बल्ब थ्री। तो इसको ऐसे सिंप्लीफाई भी कर सकते हो, राइट। तो अगर मैं बोल रहा हूं कि ए बी बल्ब टू फ्यूज हो जाए, अगर फ्यूज हो जाए, फ्यूज बल्ब को यू कैन थिंक ऑफ इट लाइक अ ब्रोकन सर्किट। तुम उसको क्या समझ सकते हो? ब्रोकन सर्किट की तरह। एक फ्यूज बल्ब में सर्किट ब्रेक हो जाता है, तो अब करंट को पहले तीनों जगह से जाता था, अब करंट सिर्फ दो जगह से जाएगा, करंट यहां पे नहीं जाएगा क्योंकि यहां पे सर्किट कंप्लीट है ही नहीं। तो A2 में तो जीरो करंट हो जाएगा, पर A1 और A3 में जो करंट है वो बढ़ जाएगा। तो हम बोलेंगे A2 विल नॉट रिकॉर्ड एनी करंट, बट A1 एंड A3 विल रिकॉर्ड एन इंक्रीज इन करंट, विल रिकॉर्ड इंक्रीज करंट। हेलो, ठीक है। नेक्स्ट, अब वो कह रहे हाउ मच पावर इज डिसिपेटेड इन द सर्किट व्हेन ऑल द थ्री बल्ब्स ग्लो टुगेदर, ठीक है। अगर हम बात कर रहे हैं यहां पे, क्वेश्चन कह रहा है, ये तुम्हें दो पार्ट क्लियर है, येस और नो? फर्स्ट टू पार्ट्स आर क्लियर, येस और नो? ठीक है। अब वो कह रहा है कि अगर तीनों बल्ब एक साथ चलते हैं तो कितनी पावर प्रोड्यूस करेंगे, राइट। तो इस केस में एक हिंट हमें दे रखा था कि तीनों आइडेंटिकल हैं, दैट मीन्स अगर इसकी रेजिस्टेंस R1 है तो इन सब की R रेजिस्टेंस, इन तीनों की रेजिस्टेंस R, R और R, तीनों की रेजिस्टेंस सेम है, तो अगर तीनों में करंट जाएगा तो वो सेम जाना चाहिए, ठीक है। तो ये 3 एम्पेयर अगर रिकॉर्ड कर रहा है तो ये भी 3 एम्पेयर रिकॉर्ड करेगा और ये भी 3 एम्पेयर रिकॉर्ड करेगा,
और आई कैन से टोटल करंट विल बी 9 एम्पेयर जो तीनों में डिवाइड हुआ, ठीक है। तो टोटल करंट हो गया मेरा 9 एम्पेयर, टोटल करंट है 9 एम्पेयर, ठीक है। अब दूसरी चीज, मुझे पावर निकालना है, तो पावर का फॉर्मूला होता है वी इंटू आई, या फिर अगर हम लगाना चाहें तो वी कैन ऑल्सो पुट आई स्क्वेयर आर यहां पर, राइट, क्योंकि वोल्टेज रिमेनिंग कॉन्स्टेंट, तो वी कैन पुट सॉरी वी स्क्वेयर बाय आर ले सकते हैं इसमें, वी स्क्वेयर बाय आर। अच्छा, टोटल रेजिस्टेंस कितनी आ रही है? टोटल रेजिस्टेंस विल बी आर पैरेलल में, दैट इज 1/R प्लस 1/R प्लस 1/R, ठीक है, का इनवर्स। तो दैट विल गिव अस R/3, ठीक है, R/3 आ गया। हमें वोल्टेज तो गिवन ही नहीं है ना। अच्छा, बैटरी गिवन तो है, मैंने बैटरी देखा ही नहीं। अरे, ये सब करने की जरूरत ही नहीं है। अगर हमारे पास टोटल करंट आ गया है और बैटरी, इफ यू ऑब्जर्व क्वेश्चन में गिवन है बैटरी इज 4.5 वोल्ट, आई मिस दिस, ठीक है। तो अगर वोल्टेज गिवन है और करंट तुमने निकाल लिया टोटल करंट, तो यू कैन फाइंड पावर डायरेक्टली यूजिंग फॉर्मूला पावर इज इक्वल टू वी इंटू आई। तो वोल्टेज 4.5 × 9, तो ये वॉट में आ जाएगा, दैट शुड बी 40.5 वॉट, ठीक है। तो पावर इज 40.5 वॉट, ठीक है। तुम्हें ये रेजिस्टेंस निकालने की जरूरत नहीं थी अगर वोल्टेज डायरेक्ट गिवन थी क्वेश्चन। यू टेल मी, इज दिस क्लियर, येस और नो? नेक्स्ट। ऑल राइट, टेक अ स्क्रीनशॉट। ये तो तुम्हारा होमवर्क है, ये सारे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस ही हैं ऑलमोस्ट। कैन यू सॉल्व ऑल दीज क्वेश्चंस? टेक अ स्क्रीनशॉट, ठीक है। ये तुम्हारा आज का होमवर्क रहेगा, 28 दिसंबर होमवर्क, अपलोड होगा ऐप पे, ठीक है। नेक्स्ट, दिस इज ऑल्सो इजी। हम क्वेश्चन नंबर 35 ट्राई करते हैं, ठीक है। लेट अस ट्राई क्वेश्चन नंबर 35। फाइंड आउट द फॉलोइंग इन इलेक्ट्रिक सर्किट गिवन। इफेक्टिव रेजिस्टेंस ऑफ 2 8 ओम रेजिस्टर। 8 ओम, 8 ओम का रेजिस्टेंस मैं डायरेक्ट अगर निकालना चाहूँ तो 8/2 आएगा, क्योंकि जब भी दो सेम रेजिस्टेंसेस होती हैं तो उनका इफेक्टिव रेजिस्टेंस हाफ हो जाता है। तो 8 के 2 पैरेलल में है तो इट विल गिव अस 4 ओम। फर्स्ट आंसर इज 4 ओम, इट इज नॉट विजिबल ऑन स्क्रीन। नेक्स्ट ट्राई करो जल्दी से, 1 मिनट लो। एक्चुअली ऑल बुक्स आर सेम पी यू, ऐसे उससे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। इफ यू हैव टुगेदर विद योर सेल्फ, यू कैन सॉल्व टुगेदर विद ऑल्सो, ठीक है। बट इफ यू हैवन्ट बॉट एनीथिंग, देन आई विल से एग्जाम आइडिया इज बेटर। वन सेकेंड, प्लीज सॉल्व दिस क्वेश्चन।
One second. Now is the screen visible? हाँ यस, यू कैन बाय अ हेल्प बुक, एग्जाम आइडिया सब बाय कर सकते हो. जैसे मैं एग्जाम्पला सॉल्व कर रहा हूँ उसके साथ साथ फॉर टेस्ट यू कैन सॉल्व योर बुक टूगेदर विद यू लाइक और एग्जाम आइडिया विच एवर बुक यू हैव. और इफ यू हैव नो बुक विद यू देन यू कैन बाय एग्जाम आइडिया. ठीक है, नेक्स्ट. सो नेक्स्ट पार्ट का आंसर, करंट फ्लोइंग थ्रू 4 ओम रेजिस्टर. अच्छा, सिंस ये हो गया हमारा 4 ओम, ये टोटल हो गया 4 ओम, ये 4 ओम हो गया, ये भी 4 ओम हो गया. तो अब देखो, अगर मैं यहां पे बोलूं इसके ऊपर वोल्टेज है V1 और इस पे वोल्टेज है V2, ठीक है, तो कैन आई से वोल्टेज इन V1 विल बी इक्वल टू V2, क्योंकि दोनों की रेजिस्टेंसेस जो है सेम है. ये भी 4 ओम है, ये भी 4 ओम है, तो आई कैन से इसके ऊपर भी 4 वोल्ट जाएगा. तो दैट इज टोटल वोल्टेज विल बी इक्वल टू V1 प्लस V2, तो दैट विल बी 8 विल बी इक्वल टू 4 प्लस 4. तो आंसर फॉर सेकेंड पार्ट विल बी 4 वोल्ट बी पार्ट. अच्छा ये सॉरी, सी क्वेश्चन का आंसर लिख रहा था मैं. आई हैव रिटन, एक्चुअली आई हैव सॉल्व क्वेश्चन फॉर सी पार्ट. करंट पूछते हैं, अगर करंट फ्लोइंग थ्रू 4 ओम रेजिस्टर, ठीक है, अब टोटल रेजिस्टेंस हो गई है, टोटल रेजिस्टेंस इज 8 ओम, टोटल वोल्टेज इज 8 वोल्ट्स, तो करंट इज इक्वल टू 1 एम्पियर, तो इसका आंसर होगा 1 एम्पियर, राइट. पावर डिसिपेटेड इन 4 ओम रेजिस्टर, 4 ओम रेजिस्टर पे पावर कितनी डिसिपेट हुई, तो इसका आई नो इस पे करंट जा रहा है 1 एम्पियर और इसके अंदर वोल्टेज है 4 वोल्ट, तो पावर इज इक्वल टू वी इंटू आई, दैट इज 4 × 1, दैट इज 4 वॉट, तो इसका आंसर शुड बी 4 वॉट, ठीक है. और डिफरेंस इन द एमीटर रीडिंग इफ एनी, नो देयर इज नो डिफरेंस बिकॉज इट इज इन सीरीज, इन सीरीज द करंट रिमेन सेम. बोलो ये इसके चारों पार्ट्स क्लियर है, किसी पार्ट में डाउट है तो मुझे बताओ, आई विल सॉल्व इट प्रॉपरली. ठीक है, तो इलेक्ट्रिसिटी में मानू कि तुम्हारा हो गया है, थ्योरेटिकल पार्ट तो खुद कर सकते हो. तो इसके बाद लेट अस स्टार्ट विद सजेशन. दो, कौन सा चैप्टर तुम्हें डिफिकल्ट लगता है, पहले कौन सा करना चाहते हो. पास्ट ईयर्स में एक साल उठा लूंगा, पहले एग्जाम्पलर कुछ डिफिकल्ट चैप्टर्स की तो एग्जाम्पलर ही सॉल्व कर लेते हैं. थर्ड पार्ट में बता रहा हूं. ओके, तो लाइट शुरू करते हैं फिर. ठीक है, दिस संडे टेस्ट विल बी फॉर इलेक्ट्रिसिटी एंड लाइट. जितना हम कवर कर लेंगे लाइट का, जितना पार्ट हम कवर कर लेंगे वो हम उठा लेंगे. ठीक है, नेक्स्ट. तो इसका थर्ड पार्ट में डाउट आ रहा था, अभी एक दो डाउट्स है बच्चों के, वो मैं लूंगा तभी जाओगे. रुको, पहले तो सी पार्ट, पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस 4 ओम रेजिस्टर. ठीक है, इसके अंदर देखो, मैं कह रहा था टोटल वोल्टेज है 8 वोल्ट, तो टोटल वोल्टेज इज 8 वोल्ट टोटल, और हमें पता है सीरीज में
अगर वोल्टेज टूटती है तो वो ऐसे टूटती है, दैट मीन्स इसके अक्रॉस अगर वी वन गया तो इस पूरे कॉम्बिनेशन के अक्रॉस वी टू गया, तो वी वन प्लस वी टू शुड गिव अस 8 वोल्ट, राइट? ये आ गया 8। एंड सिंस रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस आर, ये 4 ओम का है और ये भी 4 ओम का है, सिंस रेजिस्टेंस सेम है, अगर मैं बोलूँ आर वन इज इक्वल टू आर टू तो वी वन विल ऑल्सो भी इक्वल टू वी टू, तो आई कैन से अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स होगा, तो आई कैन से 2x इज इक्वल टू 8 और x इज इक्वल टू 4, तो दिस विल गिव अस वोल्टेज वी टू एज 4 वोल्ट। समझ आया भूमि? और एक डाउट और था, प्लीज वेट। ये एनसीईआरटी का एक डाउट पूछा था मुझसे, अच्छा एक बात बताओ, तुम्हारे पेरेंट्स चाह रहे हैं कि तुम ऑफलाइन शुरू कर दो कोचिंग? ऑलराइट, ठीक है। ये एक डाउट था, देखो क्वेश्चन ये था कि अगर हम बात करें कि व्हाइट वॉश के लिए व्हाट डू वी यूज, डू यू यूज कैल्शियम ऑक्साइड और डू यू यूज कैल्शियम हाइड्रोक्साइड? व्हाइट वॉश के लिए विच इज यूज, व्हाट डू यूज से, कैल्शियम ऑक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड? एक्चुअली बोथ आर करेक्ट, यस। क्यों? क्योंकि कैल्शियम ऑक्साइड इज कॉल्ड स्लेट लाइम एंड कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इज लाइम वॉटर। व्हाट वी एक्चुअली डू इज, अच्छा क्विक लाइम है ना, तो व्हाट वी एक्चुअली डू इज हम क्या करते हैं, हम कैल्शियम ऑक्साइड का, कैल्शियम ऑक्साइड का सोल्यूशन यूज करते हैं। तो इफ आई एड अ कैल्शियम ऑक्साइड सोल्यूशन इन वॉटर, ठीक है, तो अगर मैं कैल्शियम ऑक्साइड को किसमें डालू, पानी में, अच्छा इसको क्विक लाइम बोलते हैं, सॉरी ये भी गलती हो गई थी, स्लेक लाइम नहीं, इसे क्विक लाइम बोलते हैं। तो इफ आई एड क्विक लाइम इन वॉटर, तो क्विक लाइम को पानी में डालने से हमारा जो सोल्यूशन बनेगा वो सोल्यूशन किस चीज का बनेगा, सोल्यूशन तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का बनेगा, राइट? तो कैन आई से कि वी कैन यूज कैल्शियम ऑक्साइड का सोल्यूशन, कैल्शियम ऑक्साइड का सोल्यूशन, और आई कैन से आई कैन यूज कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, दोनों चीजें सेम ही तो है। अ सोल्यूशन ऑफ कैल्शियम ऑक्साइड और मैं या फिर बोलू लाइम वाटर, तो एक ही तो बात है, समझ में आई बात, येस और नो? तो बोथ आर करेक्ट, यू कैन से कैल्शियम ऑक्साइड यूज करा जाता है वॉटर, पर उसमें तुम्हें बोलना पड़ेगा सोल्यूशन ऑफ कैल्शियम ऑक्साइड इज यूज, सोल्यूशन ऑफ कैल्शियम ऑक्साइड विल ओनली गिव मी लाइम वॉटर, है ना? तो यू कैन आइदर से सोल्यूशन ऑफ कैल्शियम ऑक्साइड और यू कैन से स्लेक लाइम, स्लेक लाइम इज अनदर नेम फॉर लाइम वॉटर। तो समवेयर कई कई जगह पे कैल्शियम ऑक्साइड लिखा होगा, कई जगह पे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लिखा होगा, बट जब कैल्शियम ऑक्साइड लिखा हो तो उसके साथ सोल्यूशन वर्ड लिखना जरूरी है, ठीक है? इज दिस क्लियर टू एवरीवन? किसी को डाउट है तो पूछो।
टाइप प्रेजेंट इन चार्ट। होमवर्क याद रखना, होमवर्क करना है सबने जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन दिए मैंने। यस शेयर इट आयुष, थैंक्स।